हैप्पी धनतेरस दोस्तों। आज मेरी मालकिन मुझ पे बहुत मेहरबान है और बहुत ज्यादा हैप्पी भी है। पता है, इस खुशी में मेरी मालकिन मेरे लिए मार्केट से अलग अलग के आइटम लाई है, जिनमें से वो सारे मेरे पसंद के हैं और मैं उसे बड़े प्यार से खा भी रहा हूँ। तो आज धनतेरस वाले दिन आपके घर पे क्या क्या आया है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। मैंने आधा सामान तो फिनिश कर ही दिया है, अब मैं इस बर्गर को खाऊंगा। अरे ये क्या, मालकिन ने तो अंडा खिला दिया, चलो अंडे को ही खा लेता हूँ। पहले मैं इस बर्गर को लपक लूँ, ये मालकिन तो अंडे खिलाती रहेगी। दोस्तों ये बर्गर तो सच में बहुत टेस्टी था, मजा आ गया इसे खाकर। तो अब मेरी प्लेट में सिर्फ 2 ही अंडे रह गए हैं, चलो मैं इन्हें भी जल्दी जल्दी से खाकर खत्म कर देता हूँ।